दिनांक 27/28 मार्च 2024 की रात जनपद बस्ती में कोतवाली नगर पुलिस को एक सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति द्वारा अवैध शस्त्र फैक्ट्री वो चलाई जा रही है। इस सूचना पर संयुक्त रूप से एसओजी और कोतवाली नगर की पुलिस द्वारा कार्यवाही की गई। कार्यवाही में एक अभियुक्त शशि नारायण उर्फ जान साहनी पुत्र घनश्याम निषाद, जो मूड़घाट का रहने वाला था, ये अपने मकान में वो एक अवैध शस्त्र फैक्ट्री चला रहा था। पुलिस द्वारा छापेमारी की कार्रवाई की गई, जिसमें बड़ी संख्या में अवैध शस्त्र और उसे बनाने वाले उपकरण को बरामद किया गया। इस संबंध में मुकदमा अपराध संख्या 140/24 पंजीकृत करके आवश्यक विधिक कार्रवाई कराई जा रही है।